नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आर्यन मोबाइल टिप्स यूट्यूब चैनल में। अगर आप भी यूज करते हो Vivo Y51 Pro 5G का फ़ोन, तो इस वीडियो में बताने वाले हैं कि आपके फ़ोन में ऑयलूम प्रॉब्लम या कम आ रहा है, बराबर ऑयलूम नहीं देखने को मिलता। इस वीडियो में लाइव प्रूफ सेटअप करके बताने वाले, लेकिन आपको शुरू से लेकर एंड तक वीडियो में बना रहना। सबसे पहले फ़ोन की सेटिंग को ओपन करिए, तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस शो होता है। ऊपर सर्च बार देखने मिलेगा, इस पर आप क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पे MONO लिख के सर्च कर लेना। मोनो ऑडियो का ऑप्शन मिलेगा ऊपर फर्स्ट पे, तो इसी वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना। क्लिक करने के बाद मोनो ऑडियो अगर आप में बंद है तो इसको ऑन करिए। इसके बाद यहाँ पे वॉल्यूम का ऑप्शन मिल जाता है, अपने हिसाब से यहाँ पे ले जाइए, सेट कर लीजिए। जहाँ पे वॉल्यूम आपको बराबर देखने को मिलता है वहाँ पे ले जाके आपको खाली छोड़ देना है। इसके बाद आपको प्रॉब्लम जो रहेगा यहाँ से सोल्व हो जाएगा। यहाँ से करने के बाद बैक आ जाना, पूरा बैक आना। बैक आने के बाद यहाँ फ़ोन की सेटिंग में ही रहना, थोड़ा ऊपर की तरफ आपको स्क्रॉल कर लेना। साउंड एंड वाइब्रेट का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद थोड़ा ऊपर स्क्रॉल करेंगे, ये आईडी वाला ये ऑप्शन है। अगर ये बंद है तो 100% वॉल्यूम यहाँ से आवाज़ जो बढ़ा सकते हैं। अगर ये ऑप्शन अगर ऑन है तो यहाँ से 150% वॉल्यूम बढ़ेगा। तो अपने हिसाब से यहाँ पे सेट कर सकते हैं। तो हमारा वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताना। अगर वीडियो आपको यूजफुल लगे तो लाइक